सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वन प्लस डिवाइस में कीबोर्ड का जो साउंड होता है उसे आप लोग ऑन या फिर ऑफ कैसे करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने वन प्लस डिवाइस की सेटिंग्स को ओपन करना होगा। उसके बाद हम साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे, थोड़ा स्क्रॉल करें, देन आपको हैप्टिक्स एंड टोन्स पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा डायल पे टोन का। सिंपल आपको क्या यूज़ करना है, जो आपको सिस्टम हैप्टिक्स का जो पहला ऑप्शन मिलता है, गेट हैप्टिक्स फीडबैक फॉर टचेस स्वाइप्स एंड मोर। तो अगर आप लोग इसे ऑन करते हैं तो आप लोग का कीबोर्ड का भी साउंड ऑन हो जाएगा। अगर आप इसे बंद कर दे तो आपको कीबोर्ड का साउंड देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, सुनने को नहीं मिलेगा। तो सिंपल आपको सिस्टम हैप्टिक्स को ऑन ऑफ करके अपना सिस्टम यहाँ पे कर लेना है। आपको साउंड रखना होगा तो ऑन कर सकते, नहीं रखना होगा तो ऑफ कर सकते। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।